हेलो दोस्तों, फिर से एक बार आप सभी का स्वागत है इस चैनल में। आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कि करेले की सब्जी टेम्पटिंग कैसे बनाएंगे। करेला वैसे कड़वा होता है, इसलिए बहुत सारे जनों को पसंद नहीं होता है, खासकर बच्चों को। तो बच्चे भी कभी कभी करेले का स्वाद चखे, थोड़ी सी ही सही पर करेले की सब्जी खाए। वो कैसे खाएंगे चलो देखते हैं। और फिर शुगर जिनको है उनके लिए तो ये अमृत समान होता है करेला, तो उनके लिए भी ज़्यादा करेला उनके पेट में कैसे जाए। तो देखते हैं कि कैसे बनती है करेले की टेस्टी सब्जी जो एकदम टेम्पटिंग है, माउथ वाटरिंग है। चलो देखते हैं। सबसे पहले हम लेंगे कढ़ाई में तेल। सूखी सब्जी बनाने जा रहे हैं, इसलिए तेल आप कम से कम 2 टेबलस्पून जितना ज़रूर लीजिएगा। फिर हम उसमें तड़के का सामान ऐड करेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ राई, जीरा, सौंफ, मेथी की दाल और तिल, 1 टीस्पून जितना। तेल गर्म हो रहा है, मैं इसमें डाल रही हूँ कड़ी पत्ता। धो के मैंने जो रखा था उसको मैं कट करके डाल रही हूँ, छोटा छोटा करके, ताकि उसका स्वाद पूरा उतरे और ये बाहर निकाला ना जाए, ये पेट में जाए। इसलिए मैं उसको छोटा छोटा करके काट के डाल रही हूँ कड़ी पत्ते को। वो सभी चीज़ें हमको इसमें डालनी है जिसकी वजह से कड़वाहट जो है छुप जाए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा उसकी कड़वाहट कम हो सकती है। पूरा कड़वा, उसका कड़वापन हम दूर तो नहीं कर सकते, क्योंकि खासियत वही है ना कि वो कड़वा है, और इसीलिए तो शुगर वाले के लिए या पेशेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी है। ऐसे भी जीवन में सब कुछ मीठा नहीं होता है ना, तो थोड़ा सा कड़वे का स्वाद अगर हो तो मीठा मीठा लगता है। मीठा जो होता है, मीठेपन या मिठास की हमें वैल्यू समझ में आती है। कड़वा तो थोड़ा बहुत रोज़ खाना चाहिए ताकि हम जीवन भर तक मीठा खा सकें। तो इसलिए चलो उसमें करेले को थोड़ा टेस्टी बनाएं। फिर मैं कड़ी पत्ते के बाद डालूंगी इसमें 1 चमची हींग। फिर मैं डालूंगी इसमें 1 चमची हल्दी पाउडर। उसके बाद डालूंगी कटा हुआ प्याज। ये प्याज मैंने बड़ा बड़ा इस तरह का रखा है, बड़ा बड़ा ही काटेंगे ताकि खाते वक्त, चबाते वक्त हमको प्याज ज़्यादा समझ में आए और करेला कम समझ में आए। इसलिए बड़ा बड़ा ही प्याज रखें ताकि ज़्यादा देर तक वो दांत के नीचे आता रहे और इल्यूजन क्रिएट करे कि हम प्याज ज़्यादा खा रहे हैं और करेला कम। तो इसे बड़ा बड़ा काटा हुआ मैंने। अब उसको अच्छे से शैलो फ्राई कर लेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक। दोस्तों, ये प्याज हो गए हैं। अब हम इसमें बाकी के मसाले ऐड अभी कर देंगे, जैसे धनिया पाउडर है, फिर धना जीरा पाउडर है, गरम मसाला है, फिर लाल मिर्च पाउडर है। आपके टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। थोड़ा सा अगर आपको अच्छा लगता है तो दूसरा कोई मसाला, जैसे पाव भाजी मसाला है, पंजाबी मसाला है, थोड़ा सा ही डालना है ताकि उसका एक एरोमा आपको बच्चों को अट्रैक्ट करने में मदद में आए। इसको अच्छे से हिला लीजिएगा, मिक्स कर लीजिएगा मसाले को, ताकि जब तक हम करेले को कुक करें ये पूरा मसाला उसमें मैरिनेट हो जाए, अनियन में, प्याज में। अब मैं इस मसाले को या मसालेदार प्याज को साइड में निकाल के रखूंगी, क्योंकि हमको उसको करेले के साथ नहीं रखना है, अदरवाइज करेले का पूरा कड़वा स्वाद अनियन में या प्याज में उतर जाएगा। तो मैं इसको निकाल रही हूँ साइड में रख रही हूँ निकाल के।
तो देखिए सारा निकाल लिया, सारा प्याज। अब हमें इसी में लेने हैं करेले। मैंने करेले को अच्छे से धो के फिर छोटे छोटे टुकड़े करके उसको 1 से 1.5 चम्मच नमक लगा के अच्छे से मसल के रखा हुआ था आधे पौने घंटे के लिए। फिर मैंने अच्छे से उसको निचोड़ लिया है, फिर पानी में भी धो लिया है, अच्छे से निचोड़ लिया है, सूखा बना दिया एकदम। तो ये इस तरह इसके छोटे छोटे पीसेस मैंने बनाए थे। तो ऐसे भी सॉफ्ट हो गया है एकदम से, ठीक है। तो अभी इसको हम शैलो फ्राई करेंगे और कुक करेंगे। ऐसे तो इसको हम पूरा इस तरह ही पका सकते हैं, जिसको हम करेला फ्राई भी बोलेंगे। इसी तरह बस शैलो फ्राई करते जाएंगे तो भी पक जाएगा। अदरवाइज जल्दी पकाना है तो उसमें थोड़ा सा पानी आप ऐड कर सकते हो। तो या तो उसमें थोड़ा सा तेल ऐड कर दो या फिर थोड़ा सा पानी ऐड कर दो, कोई भी एक चीज से भी वो पक जाएगा। अब इसको हम ढक के रखेंगे अच्छे से, वो कुक होना चाहिए, सॉफ्ट हो जाना चाहिए एकदम। इसको कुक होने दीजिएगा, 10 मिनट तक ले रखेंगे आराम से। अगर ज़रूरत पड़ी तो आप बीच में हिलाइएगा। दोस्तों अब इसका ढक्कन हटाएंगे। देखिए ये कुक हो गई है। अब उसको इस तरह दबा के देख सकते हो, ये अच्छे से कुक हो गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बाकी का सारा मसाला या सामान। जैसे हमने ये प्याज जो अलग से निकाल के रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे। फिर हमें उसमें डालना है हरा धनिया, फिर टमाटर, काटे हुए टमाटर के टुकड़े। फिर हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, नमक आराम से डालना। पहले हमने नमक में उसको भिगो के रखा था, इसलिए ज़्यादा नमक नहीं पड़े तो अच्छा है। फिर मैं उसमें डाल रही हूँ कोकोनट, डेसिकेटेड कोकोनट डाल रही हूँ। आपके पास फ्रेश कोकोनट है तो वो भी आप उसमें डाल सकते हो या ग्रेटिंग करके भी डाल सकते हो। 1 चमची जैसा डाला है। अब इसको अच्छे से हिला लीजिएगा, मिक्स कर लीजिएगा। फिर और स्वाद के लिए आप इसमें डालना चाहते हो तो थोड़ा आमचूर पाउडर डालेंगे इसमें हम 1 चमची जितना। ऐसे टमाटर डाला है, पर टमाटर बस ऊपर से अट्रैक्टिव दिखाने के लिए। आपको ज़्यादा डालना है तो डाल सकते हो, पर टमाटर से और खुद करेले से हमें एसिडिटी हो सकती है, इसलिए टमाटर ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे इसमें, क्योंकि हमने बाकी मसाले हैवी नहीं यूज़ किए हैं। क्योंकि सब्जी को हमें सूखी रखना है बने जितना, इसलिए मैं इसमें आमचूर पाउडर मैंने ऐड किया है ताकि थोड़ा खट्टा स्वाद इसमें मिले हमें। तो बस दोस्तों हमारी ये सब्जी जो है बन चुकी है करेले की। सर्व करते समय मैं उसमें डालूंगी डेसिकेटेड कोकोनट, थोड़े अनार के दाने डालूंगी ऊपर से ताकि और अट्रैक्टिव दिखे, और थोड़ा सा चीज़ जो है वो ग्रेटिंग करके डालूंगी ताकि बच्चों को खाने में मज़ा आए। उसके अलावा भी अगर आप डाल सकते हो तो जिसको हम चवाणू या फरसाण बोलते हैं, नमकीन फरसाण जो मिलता है,
सेव या मिक्स फरसाण, वो भी उसके ऊपर आप थोड़ा सा स्प्रिंकल करके दे सकते हो, ताकि वो और छुप भी जाए और टेस्ट भी उसकी पता न चले। तो इस तरह से हमारी करेले की सूखी सब्जी बन गई है। उसको सर्व करते हैं। तो दोस्तों, ये तैयार है हमारी करेले की सूखी सब्जी। मैंने उसमें चीज़ ग्रेटिंग करके डाला हुआ है, डेसिकेटेड कोकोनट और अनारदाने इसमें गार्निशिंग के लिए डाल दिए हैं। तो आप ज़रूर बना के देखिए करेले की सूखी सब्जी इस तरह से, और बताइए कि कड़वी लग रही है कि नहीं लग रही है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिए। ऐसे तो करेले की सब्जी ऐसे कड़वी तो ज़रूर लगेगी, पर उसका कड़वापन ज़रूर हम कम कर सकते हैं इस तरह। तो मुझे लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तब तक के लिए मस्त खाइए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार।